और क्या हाल है दोस्तों, मेरा नाम है अमृतपाल और ये है अपनी रॉयल एनफील्ड सुपर मीटियोर 650 और ये बहुत फेमस हो गई है, ठीक है। और लोग काफ़ी क्यूरियस है इसके बारे में जानने को, है ना, कि क्या है बाइक के अंदर, क्या प्राइसिंग है और उसकी साउंड कैसी है, ठीक है। तो आज आपको उसकी साउंड सुनाएंगे। अभी इसके अंदर स्टॉक एग्जॉस्ट लगे हुए हैं, ठीक है। ये कंपनी फिटेड एग्जॉस्ट है, वो आपके ऊपर होता है कि आप आफ्टर मार्केट क्या लगवाते हो, ठीक है। बट अब आपको सुनाएंगे इसकी स्टॉक की आवाज़। हम इसको जो इसका एग्जॉस्ट साउंड है ना, ये खड़े खड़े कैसे साउंड करती है आइडल में, ठीक है, फ्लाई बाय में कैसे साउंड करती है, ठीक है। अगर आप मोटो व्लॉग करते हो तो कैसे साउंड आता है, ठीक है। और इवन पिलियन को कैसे साउंड सुनाई देती है चलते हुए, ठीक है। तो हम चारों तरीके से इसकी साउंड सुनाएंगे, ठीक है। तो वीडियो को एंजॉय करें और एंजॉय करें इसके सिनेमैटिक शॉट्स। तो गाइस मोस्टली जो लोग मुझे मिलते हैं, बाइक खड़ी होती है कहीं ना कहीं, ठीक है, और लोग कहते हैं कि साउंड सुना दो, ठीक है। अब तो काफ़ी लोगों ने डिमांड कर ली, तो मैंने मोस्टली लोगों को ऐसी साउंड सुनाई है, ठीक है। आपको भी इसकी आइडल साउंड सुनाएंगे और खड़े खड़े पे थ्रोटल देंगे ताकि आपको आइडिया हो जाए, ठीक है। तो हमने, ठीक है, ऑन कर दिया है, इसका पंप ऑन हो रहा है, हो गया, ठीक है। बाइक अपना न्यूटन पे है, तो देखिए उसकी साउंड आप थोड़ा पास कर दें, एग्जॉस्ट के पास कर दें। तो ये जो साउंड है ना, इसकी आइडल साउंड है। ठीक है गाइस, तो काफ़ी स्मूथ साउंड है, ठीक है, कानों को काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है और दूर से भी काफ़ी ज़्यादा पता चल जाता है कि कोई बड़ी बाइक आ रही है, ठीक है। अब आपको सुनाएंगे इसकी फ्लाई बाय। तो गाइस अब आपको सुनाएंगे इसकी फ्लाई बाय की साउंड, ठीक है। कोई भी बंदा बाइक लेता है तो एक बार फ्लाई बाय तो बज ही जाता है ना, फ्लाई बाय तो फ्लाई बाय है, ठीक है। तो इसका फ्लाई बाय आप इन्जॉय करना, काफ़ी अच्छा साउंड है फ्लाई बाय का, ठीक है। छोटा सा फ्लाई बाय आपको दिखाएंगे, ठीक है, नॉर्मली होएगा अपना 40 की स्पीड पे, बट आपको अंदाजा हो जाएगा उससे, ठीक है। तो बाइक स्टार्ट करते हैं। दूर से जो अंदाजा लगता है साउंड का, ठीक है। जैसे नवनीत पाजी खड़े हैं मेरे से दूर, है ना, तो नॉर्मल पब्लिक इतनी ही दूर होती है, तो उनको देखो ऐसा कुछ साउंड आएगा। ऐसी कुछ है इसकी फ्लाई बाइक की साउंड, ठीक है। आपको बताना, आप कमेंट करके आपको कैसा लगा। तो मैं फिर से बोल देता हूँ कि इस वीडियो को ना आप ईयरफोन्स लगा के सुने, जिससे आप अच्छा एक्सपीरियंस कर पाओगे साउंड का। गाइस हमारे साथ है नवनीत पाजी, तो बात करते हैं मोटो व्लॉग के। तो मोटो व्लॉग करते हैं कैसी साउंड के सुनाई देगी। अभी जो ऑडियो होगी बिल्कुल रॉ ऑडियो होगी, ठीक है, अनएडिटेड, और आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि मोटो व्लॉग में कैसे आएगी साउंड, ठीक है। क्योंकि जो साउंड है ना वही मोटो व्लॉग को एकदम बरकरार रखती है, ठीक है। तो ठीक है, स्टार्ट करते हैं बाइक को। तो ऐसा कुछ साउंड है, ठीक है। पंप ऑन हो गया इसका, ठीक है। आइडल में कुछ ऐसा साउंड है, ओके। तो गाइस आप हो सके तो ईयरफोन्स यूज़ करें, उससे आप प्रॉपर अंदाज़ा लगा पाओगे इसकी साउंड का। रोड प्रेजेंस इसकी काफ़ी अच्छी है साउंड की। गाइस हम आपको साउंड सुनेंगे एज अ पिलियन, ठीक है। नवनीत पाजी पीछे बैठेंगे गोप्रो लेके, ठीक है, और साउंड रिकॉर्ड करेंगे एग्जॉस्ट की, तो आपको अच्छा एक्सपीरियंस हो जाएगा, ठीक है। तो फुल साउंड लेते हैं यहाँ पे, बैठो पाजी। तो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। थोड़ा एग्जॉस्ट दिखा दूँ।
गाइस ये था आज का व्लॉग, ठीक है। इस बाइक की साउंड आपको कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है। इस बाइक के ऊपर और भी बहुत सारे व्लॉग्स आने वाले हैं, ठीक है। अगर आप इस बाइक के बारे में प्लान कर रहे हो या इसके बारे में काफ़ी कुछ जानना चाहते हो तो आप कमेंट कर सकते हो, ठीक है। और आपको मेरे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको कोई भी इंक्वायरी है, और काफ़ी दमदार बाइक है, बहुत अच्छी साउंड है। मैंने अपनी लाइफ में काफ़ी बाइक्स की साउंड सुनी है, बट इसकी कुछ अलग ही है। तो अगर आपको वीडियोज़ भी लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।